साथियों नमस्कार। मैं भैरू गुर्जर ओके फ्लिप फाइटर सपोर्ट सिस्टम की तरफ से आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक वंदन और अभिनंदन। प्यारे साथियों, कोरोना काल ने हमें आभास करवाया कि इम्यूनिटी पावर क्या चीज़ है, रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या चीज़ है। जिस भी साथी की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत थी वो व्यक्ति कोरोना जैसी महामारी कुछ नहीं बिगाड़ सकी, और जिस भी साथी की इम्यूनिटी पावर वीक थी वह इस दुनिया से कोरोना काल के दौरान ऊपर चला गया। साथियों, कोरोना काल के दौरान आयुष मंत्रालय ने माना कि अगर इम्यूनिटी पावर को बढ़ाना है तो एक ही चीज़ बढ़ा सकती है, ओनली फॉर आयुर्वेद। वाकई में साथियों, आयुर्वेद वो ताकत है जिसके तहत भारत सरकार के आयुष मंत्रालय ने हर घर औषधि पौधे वितरण किए, जिसमें अश्वगंधा, कालमेघ, तुलसी जैसी अनेकों औषधियाँ हर घर पहुँचाई, ताकि इनसे काढ़ा बना बना कर व्यक्ति पिए और अपनी इम्यूनिटी को मजबूत करे। उसी के साथ ही हमारी संस्था ओके फिलिप ने बेहतरीन रिजल्ट और वारंटेड के साथ प्रोडक्ट निकाले, आइसप्रो और पंचतुलसी। साथियों, इस पंचतुलसी प्रोडक्ट में 5 प्रकार के तुलसियों का कॉम्बिनेशन है। रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, वैन तुलसी और फ्रेंच तुलसी और स्वीट तुलसी अर्क के रूप में सिलेक्टेड है। और इसी के साथ में दूसरा प्रोडक्ट आइसप्रो। साथियों, ये इम्यूनिटी बूस्टर का कार्य करता है। जैसे व्यक्ति को बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम लगना, जैसे श्वास दमा जैसी कोई गंभीर बीमारी हो, उसमें भी ये आइसप्रो और पंचतुलसी रामबाण औषधि है। और साथियों, जैसे कोई फंगल जैसी क्रिटिकल डिजीज हो, दांत, खाज, खुजली, उसमें आइसप्रो और पंचतुलसी के साथ एलोवेरा जेल का मिश्रण कर सकते हो। इसका लेप करने से साथियों ये सारे प्रोडक्ट FSSAI, HECF, GMP, हलाल, मेड इन इंडिया, आयुष मंत्रालय द्वारा सर्टिफाइड है। साथियों, प्रोडक्टों को परचेज करने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर 8239988852 पर ऑर्डर कर सकते हो। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट सेशन में। जब तक के लिए विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।